हाय सांगमान जय जगन्नाथ समस्त को मोर प्रणाम केमती अच्छा मु तो बहुत भल अच्छी आपण मैंने केमती अच्छा आशा कर निहाती भल थे खुश थे देखो सकाल तो मैंने सब कम सरला चाह पिया सरला किंतु मो पुओ सागर टे न खेलिले भल लगे सी ए खेलुची देखूँ ता दीदी की बिस्केट जाचुची से नने लागू रागे फोपाड़ दौची चूना हो गला मत डाकुची तापर एमती टिके पुओ सहित खेल चलची खेल साइला परे माने रोसई हम मो रोसई तो सबू तक रोसई सेयार करिबिनी किंतु जो तक जो रेसिपीटा आज मु सेयार करी सेटा केवल सेयार करी पुओ सहित टिके से माने खेल होची देखंतु से केबे एमती बाबा आगे कहि दे कहि दोन बाबा आगे तापरे पुओ सहित खेल सैला परे मु एबे जीबी रोसई करिया पई कारण एटा होची मो रोसई वीडियो मु सबुतक एथरे माने ऐड करिनी पुओ सहित खेल वीडियोटा तापरे मझिरे वीडियो बंद करिके रोसई सैला परे आ जो रेसिपीटा मु आपण मानक सहित शेयर करिवि सेठु मु वीडियो स्टार्ट कली तापरे एबे मु माछ तरकारी करिया पई माछ भाजुची चूना माछ जेहेतु मुझे चूना माछ तरकारीटा करी से चूना माछ ही दरकार ना क्या किसी लोक चूना माछ भल लगे किंतु मत भल लगे कि एत भल लगे किंतु माने फूल को भी पकईकि माछ तरकारी कले मत भल लगे एबे मोर माछ तरकारी रेडी हो गला से मु मसला नहीं पियाज अदा रसुण टमाटो टमाटो नहीं दीटा एबे पियाज देली काटिकी तापरे रसुण तापरे छोट खंडे अदा तापर देवी टमाटो टमाटो टिके अधिक मुझे कारण मत टमाटो जेकोसी तरकारी टमाटो अधिक देले मत ही भल लगे तापर सोरिष नेबी तापर अल्प टिके जीरा तापर दीटा लंका कारण राग आम घरे कम खाती ना से लगी मु कम राग निए दीटा लंका केवल नहीं तापर पानी दे मसला को ग्राइंडिंग करनबा देखते एबे मोर मसला रेडी तापर भी तरकारी पे कोबी काटी नहीं मु अल्प कोबी नहीं काटापी तापर आलू चोपा छड़े काटी नहीं तापर से माछ भजा ही कड़ाई रे तेल देवी से मु कोबी भाजी कोबी आलू को टिके भाजी देखो मु कोबी आलू टिके भी भाजी मैंने कलर हवा पर्यंत कोबी आलू टे भलसे भाजी तापर से कोबी आलू काढ़ी देकी से मु तेल देवी तेल देवी तेल रे माने कलर हवा पाइका माने मु किछि लंका काश्मीरी लंका माने पकाएनी चीनी टिके ऐड करे चीनी देले खाली कलर नुहे माने तरकारी टेस्ट अलग प्रकार आसे जो परिवार गोटे स्मेल थाए कंचा स्मेलटा एटा पलाए चीनी देले तापर स्वाद अनुसार लूण तापर हल्दी देकी मसला भाजिबे देखो मोर भी मसला रेडी हो गलानी मसला रेडी होबाटा केमती जानिबे ना मसला रु माने तेलटा अलग हो जाइथिबो देखो मोर भी मसला भाजी हो गलानी मसला तेल अलग हो गलानी तापर कोबी आलू से पकेबी मु एबे मु मसला रे टी कोबी आलू को देके टिके कसीबी तापर मु पानी देली पानी अल्प स्लाइट देके टिके कसीबी तापर मु जेतिकी पानी दरबा दरकार तापर मु देवी पक्का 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 कौन पकया तापर घोड़णी दे फुटिया छाड़ तापर फुटी गलानी एबे मु सेथिरे माछ पकेबी कारण वीडियो सब देखले माने वीडियोटा लॉन्ग हो ना से लगी मु माने रही रही कर वीडियोटा तापर एबे मु माछ पकई देली माछ पकई तरकारी फुटिया पे छाड़ देली टाटा कर देलु गलु टाटा कर देलु देखंतु एबे मो तरकारी रेडी फाइनल लुकटा देखा तरकारी रो पड़ी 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 ब्रो एइट बस देखो मोर भी तरकारी रेडी हो गला आज रेसिपी आपण मानु केमती लगुच मत निहाती कमेंट करी जनइबे।
वीडियोटी भल लगे शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, मो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, पाखे थे बेल आइकन को क्लिक करेंगे, मैंने ऑल नोटिफिकेशन ऑन करेंगे, जहाँद्वारा मो जेकोसी वीडियो पोस्ट करेंगे से आपण मैंने देखिपारे। जदि मो चैनल कहीं नुआ थे चैनल को निश्चय सब्सक्राइब करेंगे। रहुची। जय जगन्नाथ, जय माँ लक्ष्मी।